फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। स्टेशंस एंड प्लेसेस में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों से कुछ पूछेंगे। जब मैं यहां पर ट्रैक के पास से गुज़र रहा था तो ट्रैक के नीचे से एक अजीब आवाज़ आ रही थी, यानी जैसे पानी खौलता है तो उस तरह की आवाज़ यहाँ पर आ रही थी। हम आप लोगों को सुनाएंगे, आप लोग गौर कीजिएगा, बताइएगा ये किस तरह की आवाज़ है, क्यों आ रही है। ऐसा लग रहा है कि नीचे कुछ उबल रहा है, गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ आ रही है जैसे पानी खौलता है। क्योंकि काफ़ी समय पहले यहाँ पर भी एकदम मजबूत मिट्टी हुआ करती थी, तो पैप का कोई सवाल नहीं होना चाहिए इस ट्रैक के नीचे। तो हम आपको सुना रहे हैं, गौर कीजिएगा। आप लोग अपने माइक को कान के पास में ले जाकर तब सुनिए, तब आप लोगों को आवाज़ स्पष्ट सुनाई देगी। तो मुझे कुछ अजीब सा लगा जब मैं यहाँ से गुज़र रहा था, तो सोचा मैं क्यों ना इसको रिकॉर्ड कर लिया जाए और आप लोगों से सवाल किया जाए। आप लोग अगर बता सकते हैं तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल वीडियो में इतना ही और कुछ ख़ास नहीं। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को शेयर कीजिएगा और लोगों से भी पूछिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट, एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।